मैं आपको बताऊंगा ऐसे पौधे जो घर पर आसानी से उगते हैं। सबसे पहला पौधा है मनी प्लांट। ये आसानी से कटिंग से लग जाते हैं। इसे आप पानी में या मिट्टी दोनों में लगा सकते हैं। दूसरा पौधा है तुलसी। तुलसी को भी आप आसानी से लगा सकते हैं। तीसरा पौधा है स्नेक प्लांट। चौथा पौधा है एलोवेरा। इसे ज्यादा पानी की जरूरत नहीं होती है।